हेलो हेलो हेलो। कहते हैं जो पन्ने होते नहीं पूरे करते बहुत कुछ बयां। थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू। एक दो दिनों के बाद मैं बाइक की आवाज़ सुनता हूँ ना, तो ऐसा लगता है जैसे कि मैं सुपर बाइक चला रहा हूँ भाई। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। माय नेम इज भीमू एंड यू आर वाचिंग भीमू ब्लॉग्स। सो गाइज, कैसी अपनी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सभी ठीक होंगे एंड एंजॉय करेंगे गाइज अपनी लाइफ में। अभी मैं जा रहा हूँ व्लॉग करने एंड छोटी सी राइड करेंगे। तो अभी प्रीवियस व्लॉग्स के कमेंट्स रीड कर लेता हूँ। तो प्रीवियस व्लॉग पे पहला कमेंट आया भोले शंकर का, सो थैंक यू कमेंट करने के लिए। एंड दूसरा कमेंट आया सुषमा आजाद का, एंड सुषमा आजाद को स्पेशल थैंक्स बिकॉज इनका कमेंट मेरे हर व्लॉग पे आता है। थैंक यू सो मच मेरे व्लॉग्स पे मतलब रेगुलरली कमेंट करने के लिए। एंड तीसरा कमेंट है HP35 जोन, थैंक यू कमेंट करने के लिए। तो गाइज अभी चलते हैं, मार्केट में थोड़ा काम भी है एंड गाइज छोटी सी राइड भी करनी है, तो आप लोग बने रहो गाइज व्लॉग में। सो गाइज ये लगा अपना बेबी बीस्ट एंड आप लोग देख सकते हो मैंने इसके लिए पैडॉक स्टैंड बना लिया है, खुद ही घर पे बनाया था। इधर घर पे मतलब काम था वेल्डिंग का, तो वेल्डिंग वाले भाई आए थे तो उनसे मैंने ये बनवा लिया है। एंड अभी करते हैं बेबी बीस्ट को ऑन। तो पैडॉक स्टैंड पे कुछ ऐसी दिखती है, देखो पीछे से भी दिखा देता हूँ आपको, ये चेक करो आप लोग। तो अगर अब मैंने चेन क्लीन करनी है ना, तो अब इजीली मैं चेन क्लीन कर पाऊँगा। तो भाई लोग ये है पैडॉक स्टैंड के फ़ायदे। एंड ये खुद ही बनाया मैंने, बहुत ही चीप प्राइस में बनाया है। अभी जस्ट इसको वेल्ड किया है मैंने, अभी इसको पेंट एंड प्राइमर मारना है। तो गाइज़ अगर आप लोगों को भी जानना है कि मैंने वो पैडॉक स्टैंड कैसे बनवाया है, तो आप लोग कमेंट करके बता देना। एंड भाई लोग मुझे तो सही लगा, बिकॉज जो रेडीमेड पैडॉक स्टैंड होते हैं ना, वो बहुत कॉस्टली होते हैं एंड ये मुझे बहुत ही चीप पड़ा है। जो वेल्डिंग वाले भाई थे ना, वो जानने वाले थे, और ये जो मैंने लोहे की पाइप यूज़ की है, ये तो घर में ही पड़ी थी। अगर आप लोग जानना चाहते हो कि मैंने कैसे बनाया है, बस आप लोग कमेंट कर देना, तो मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। सो गाइस अभी चलते हैं। होप सो आपको कैमरा एंगल सही दिख रहा हो, बिकॉज अभी मैंने अपने जो कैमरा माउंट है ना, इसमें एक माउंट और ऐड किया है। तो वैसे मुझे तो सही लग रहा है, बाकी आप कमेंट करके बता देना कि कैमरा एंगल कैसा है। तो मैं जा रहा हूँ मार्केट तक, मार्केट में थोड़ा सा काम है, सो चलते हैं अभी फुल पावर। एंड गाइस बाइक थोड़ी गंदी है तो उसके लिए सॉरी, बिकॉज एक दो दिन पहले बारिश हुई थी, तो तब ये हेलो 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 हेलो। आँखें मेरी सपना तेरा, सपने सुबह शाम है, तू है सही या मैं। कैसे हो आप? स्कूल से? रुको रुको रुको, ये नहीं ये नहीं ये नहीं है। नमस्ते भाई, कैसे हो आप? जाओ जाओ घर जाओ सीधा, टाटा बाय बाय बाय। बाय बाय। ठीक है तब, ओके। सो गाइस यहाँ पर बच्चा पार्टी मिल गई थी अपनी, तो इनको अभी स्कूल से छुट्टी हुई है तो मिल गए बीच में। तो आप लोगों ने देखा कितना शो डाल दिया था इन्होंने। काफ़ी टाइम के बाद आज व्लॉग कर रहा हूँ एंड घर में काम पड़ा है, तो मतलब व्लॉग कर ही नहीं पा रहा हूँ। वैसे आपके लिए मैंने व्लॉग शूट करके रखे हैं। अभी तो भाई अपनी पालमपुर वाली सीरीज़ ही कंप्लीट नहीं है, एक व्लॉग तो रह गया है डालने का। इससे प्रीवियस व्लॉग तो अपना नोगी टनल वाला था। होप सो आप लोगों को वो भी अच्छा लगा होगा। धूप देख सकते हो यार कितनी खिली है आज, एंड टाइम अभी हो रहा है 3:39। ओ भाई यार यहाँ पे जो है ना, ये रोड थोड़ा ख़राब हो गया है। आप में से गाइस बहुत से बंदों के कमेंट्स आ रहे हैं कि भाई कुल्लू आओ, मंडी आओ, और यूके से यार बहुत सपोर्ट है। बाकी बहुत से बंदे बाइक पे भी बोल रहे थे वीडियो बनाने को कि भाई मॉडिफिकेशन वगैरह क्या सीन है। एंड
ये जो व्हील कवर लगाए हैं वो कैसे लगाए हैं भाई। व्हील कवर का तो पूरा ब्लॉग पड़ा है कि कैसे बनाया एंड कैसे फिट किया है। एक भाई का कमेंट आया था कि भाई इंजन ब्रेकिंग एंड भाई बाइक की ब्रेकिंग पे भी वीडियो बनाओ। कि कुल्लू से भी कमेंट आ रहे थे कि भाई कुल्लू साइड आओ, कुल्लू साइड मीटअप, बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं। बट गाइस क्या करूं, घर में काम है एंड यार पॉसिबल भी नहीं हो पाता। आप लोगों को पता है कि जो मैंने रिसेंट वाली राइड की है वो मतलब 250 किलोमीटर प्लस थी, तो मतलब बजट भी नहीं अपने वहाँ इतना कि अब मैं लॉन्ग राइड कर पाऊँ। अलग अलग कंटेंट पे वीडियो बनाने को बोल रहे हैं बंदे, कोई बोल रहे हैं भाई एचडी पे वीडियो बनाओ, कोई बोल रहे स्प्लेंडर पे वीडियो बनाओ। तो देखते हैं भाई, अगर पॉसिबल हो पाया तो मैं बना दूंगा, अगर भाई पॉसिबल नहीं हो पाया तो फिर भी मैं ट्राई करूंगा अपनी तरफ से बेस्ट देने का। तो अभी चलते हैं, अभी तो छोटी सी राइड करनी है। हेलो, थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू। रिकॉर्ड हुए, थैंक यू थैंक यू। कहाँ गए थे तुम लोग? चल ठीक है, ओके। तो गाइज यहाँ पे भी अपने छोटे भाई मिल गए थे। ये कोई मेरे फैन वैन नहीं है, अपने छोटे भाई मानो आप। चलते हैं एक छोटी सी राइड पे यार। ये क्या है भाई, किसी का साइड ग्लास यहीं पे ही रह गया है। एक दो दिनों के बाद मैं बाइक की आवाज़ सुनता हूँ ना, तो ऐसा लगता है जैसे कि मैं सुपर बाइक चला रहा हूँ भाई। मनाली 95, कुल्लू 54। अभी जो है बादल है आसमान में, जो मतलब गर्मी लग रही है, अदरवाइज धूप में तो भाई गर्मी लगती है बहुत ज़्यादा यार। ओ हमारा भाई फुल ऑन हाइपर चला है, बिकॉज भाई मन कर रहा है हाइपर चलने का।
अब जो मैंने ये एक्स्ट्रा माउंट लगाया ना गाइज अपने कैमरा माउंट में, तो इससे ऐसा हो रहा है कि मैं देख पा रहा हूँ कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं। अदरवाइज़ पहले ऐसे होता था कि आंखों से दिखता नहीं था कि कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं। तो अब मैंने थोड़ा सा इसको एक्सटेंड कर दिया है, अब कैमरा थोड़ा ऊपर उठ गया, तो अब मुझे दिख रहा है कि कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं। बिकॉज़ कभी कभी कैमरा हैंग हो जाता था और फिर मतलब मैं देख ही नहीं पाता था रिकॉर्ड हो पा रहा है या नहीं। ये प्रॉब्लम मुझे पालमपुर में आई थी जब मतलब ZX-10R की डिलीवरी थी, बिकॉज वो बहुत ही स्पेशल मोमेंट था जो मैंने कैप्चर करना था। तो वहाँ पे मुझे कोई पता नहीं लग रहा था। चलो ऐसा है कि शूट हो गया था पूरा वो। एंड अभी तो मैंने इस दिक्कत को साइड कर दिया है, मतलब थोड़ा एक्सटेंड कर दिया है इसको। अब मैं देख सकता हूँ सब कुछ कि बैटरी कितनी है और कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है या नहीं, सब कुछ। एंड आप लोग कमेंट करके बता देना कि कैमरा एंगल सही है या नहीं। ये देखो पानी का अलग अलग कलर है, उस साइड थोड़ा मिट्टी वाला दिख रहा है एंड इस साइड थोड़ा क्लीन दिख रहा है। तो चेकआउट करो व्यू भाई लोग। ये रहा अपना पंडो डैम एंड वहाँ पे है नेचर पार्क, वहाँ पे माता रानी जी का मंदिर। एंड ये रहा अपना क्यूट सा बेबी बीस्ट। अभी थोड़ा गंदा है तो उसको इग्नोर करो, अभी मैं जाऊँगा पहले इसको वॉश करूँगा। सो गाइज अभी इस व्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप आप लोगों को ये छोटी सी राइड अच्छी लगी होगी। एंड आज थोड़ी सी हाइपर राइड हुई। तो गाइज़ अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, व्लॉग को करो लाइक कमेंट शेयर। एंड भाई लोग आप जो भी कमेंट करते हो ना कि भाई इस पे वीडियो लाओ, इस पे वीडियो लाओ, तो अभी थोड़ा सा काम है घर पे एंड जैसे ही मतलब फ्री होता हूँ ना मैं, तो फिर वीडियोस कंटिन्यू आएगी जो जो आपकी डिमांड है। एंड भाई लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, व्लॉग को करो लाइक कमेंट शेयर। तो मिलता है एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर गाइज।